Good morning, class 10. I hope you all are fit and fine. Children, let's continue our lesson, The Thief's Story, written by Ruskin Bond. You know that in this story, there are two characters. One is thief and the second one is Anil. And we read that the thief, he is a young boy of 15 years old. He is intelligent for his age. He knows the art of winning the confidence of others. He is a good judge of human nature. Then the second character is Anil. Anil is about 25 years old. He is a tall and lean fellow. He is very helpful. He has a kind heart. He does not have a regular income. He writes for magazine. At a wrestling match, he came across. He means Anil. He referred to thief. Thief came across Anil. And the thief, he won Anil's confidence and came to his house as a servant. One day, when Anil came home with a bundle of notes, he told Hari Singh that he had earned money by selling one of his books. Hari Singh decided to steal that money. Anil kept the bundle under his mattress and went to sleep. This much we have read in our previous class. Now, let's continue our lesson. Anil was asleep and Anil, he was sleeping. A beam of moonlight stepped over the balcony and fell on the bed. Moonlight ki jo kirne thi, wo balcony se Anil ke face pe, chehre pe wo aa rahi thi. And the thief, he sat up on the floor. He considering the situation ko usne consider kiya and he thought himself, if I took the money, I could catch the 10:30 express. Ki agar main paise ko le leta hun, to main 10:30 ki express jo Lucknow jaati hai, usko main catch karunga. And the thief, he slipped out of his blanket. Aur uska jo hand tha, he slid under the mattress. Usne apne hand ko mattress ke अंदर डाला टू टेक आउट द मनी, मनी को निकालने के लिए. एंड ही ड्रू देम आउट विदाउट अ साउंड, और बिना आवाज किए उसने उस पैसे को, उस रुपीस को उसने ले लिए. अनिल ही टर्न्ड, ही अवेक इन हिज स्लीप एंड टर्न्ड ऑन हिज साइड. और जो अनिल था वो जागा और उसने करवटें बदली. एंड आई And the thief, he quickly crowded out of the room. और वो जो thief था वो जल्दी से कमरे से बाहर आ गया. And when the thief was on the road, he began to run. उसने दौड़ना शुरू कर दिया. He had the notes at my waist. और उसने उस notes को अपने waist, अपने कमर पे, उसके पजामा के string, पजामा के जो string थी, जो रस्सी था पैजामा में, उससे उसने उस नोट्स को बांध दिया. एंड उसने काउंट किया, वो 600 रुपीस थे, 50-50 के 600 रुपीस थे. और उसने सोचा, आई कुड लिव लाइक एन ऑयल रिच अरब फॉर अ वीक और टू. मैं एक या दो हफ्ते के लिए ऑयल रिच अरब, अरब कैसा है, अरब एक कंट्री है, मैं उसके जो लोग हैं उनके जैसे मैं एक बहुत रिच लाइफ को व्यतीत करूंगा. एंड व्हेन द थीफ ही रीच द स्टेशन, वो स्टेशन पहुंचा, ही डिड नॉट स्टॉप एट द टिकट ऑफिस. वो टिकट ऑफिस पे नहीं रुका टू बाय द टिकट, क्योंकि अपने लाइफ में उसने कभी टिकट को परचेज किया ही नहीं था. और जो लखनऊ एक्सप्रेस थी, इट वॉज जस्ट मूविंग आउट एंड द ट्रेन हैड स्टिल टू पिक अप स्पीड, और ट्रेन को अभी अपनी स्पीड पकड़नी थी. And I should have been able to jump into one of the carriages.
बट आई हेजिटेटेड, और जो थीफ था वो उस ट्रेन के किसी एक डिब्बे पे वो चढ़ सकता था, किसी एक डिब्बे पे वो जा सकता था, लेकिन वो जरा सा हेजिटेट किया. फॉर सम रीजन आई कांट एक्सप्लेन, इसके क्या रीजन थे और जो थीफ है वो एक्सप्लेन नहीं कर सकता. एंड आई लॉस्ट द चांस टू गेट अवे, और उसने टू रन अवे, वहां से दौड़ने का जो मौका था उसको थीफ ने खो दिया. When the train had gone, जब ट्रेन जा चुकी थी, the thief he found himself standing alone on the deserted platform. Deserted means lonely platform में thief ने अपने आप को अकेला पाया. I had no idea where to spend the night, and the thief he had no idea, उसके पास कोई आइडिया नहीं था where to spend the night. He had no friends, क्योंकि उसके ना तो कोई friends थे. Believing that friends were more trouble than help, और चोर किस पे बिलीव करता था कि जो फ्रेंड्स हैं वो हेल्प करने के बजाय ज्यादा ट्रबल देते हैं. एंड आई डिड नॉट वॉन्ट टू मेक एनीवन क्यूरियस बाय स्टेइंग एट वन ऑफ द स्मॉल होटल्स नियर द स्टेशन, और जो थीफ था वो किसी को भी क्यूरियस नहीं बनाना चाहता था किसी एक होटल में रुककर. The only person the thief he knew well was the man. Means the only person whom the thief knew, he was only Anil Singh. And the thief he had robbed him. And leaving the station ko chhodte hue, I walked slowly through the bazaar. Bazaar ke raaste jo chor tha, jo thief tha, wo chalne laga. In my short career as a thief, I had made a study of men's faces when they had lost their goods. अब क्या कह रहा थी? He was only of 15 years का था. अब वो कह रहा है कि अपने इतने छोटे करियर में मैंने क्या किया था, आदमी के चेहरे की मुझे पहचान हो गई थी. The greedy man showed fear, जो लालची आदमी होता है वो डरता है, उसके चेहरे पे डर दिखता है. The rich man showed anger, और जो rich man होता है वो anger को दिखाता है. The poor man showed acceptance, और जो गरीब आदमी होता है, if he lost something, अगर उसकी कोई चीज खो जाती है तो वो उसको स्वीकार कर लेता है. But I knew that Anil's face, but the thief he knew that Anil का जो चेहरा, when he discovered the theft, जब उसे चोरी के बारे में पता चलेगा, he show only a touch of sadness, तो उसके चेहरे पे केवल sadness, उदासी की एक touch होगा. Not for the loss of money, but for the loss of trust. इसलिए नहीं कि उसके पैसे खो गए हैं, बल्कि कि उसका जो विश्वास है वो loss हो गया है, वो खो चुका है. I found myself in the maidan and sat down on a bench. And the thief, he found himself on a maidan पे, उसने अपने आप को पाया, और वो कहाँ बैठ गया, एक बेंच पे. The night was chilly, जो रात थी वो बहुत, it was too cold. It was early November का time था, और हल्की बूंदाबांदी हो रही थी. Soon it was raining quite heavily, और बहुत जल्दी ही तेज बारिश स्टार्ट हो गई. My shirt and pajamas stuck to my skin, and a cold wind blew the rain across my face. अब वो क्या कह रहा है थीव कि मेरे जो शर्ट और पैजामा थे वो मेरे स्किन पे स्टिक, मतलब वो चिपकने लगे. एंड अ कोल्ड विंड ब्लू द रेन अक्रॉस माई फेस, और जो ठंडी हवा चल रही थी वो रेन की जो झरोके थे वो मेरे चेहरे पे गिर रहे थे. एंड द थीफ ही वेंट बैक टू द बाजार एंड सैट डाउन इन एक शेल्टर पे, वो बैठ गया ऑफ द क्लॉक टावर के शेल्टर पे. Anil's money in the morning, he probably has given me 2 or 3 rupees to go to the cinema. अब वो सोचने लगा थीव कि अनिल के पैसे probably शायद वो मुझे 2 या 3 रुपए देता मॉर्निंग पे सिनेमा जाने के लिए. But now I had it all. But लेकिन अब मेरे पास, अनिल के सारे पैसे मेरे पास थे. I could not cook his meal, run to the bazaar, और लर्न टू राइट होल सेंटेंसेस एनीमोर. अब ना तो मैं अनिल का फूड कुक कर सकता हूँ, ना ही मैं बाजार जा सकता हूँ टू बाय ऑब्जेक्ट, और ना ही मैं अनिल से होल सेंटेंस, कंप्लीट सेंटेंस लिखना सीख सकता हूँ. आई हैड फॉरगॉटन अबाउट देम इन द एक्साइटमेंट ऑफ द थेफ्ट, चोरी के एक्साइटमेंट में मैं इन सब को मैं भूल गया. होल सेंटेंसेस आई न्यू कुड वन डे ब्रिंग me more than a few hundred rupees.
होल सेंटेंस, अगर मैं होल सेंटेंस कंप्लीट सेंटेंस को लिखना सीख जाता तो वन डे मैं क्या करता, फ्यू हंड्रेड रुपीज में कमा लेता। इट वॉज अ सिंपल मैटर टू स्टील, चोरी करना एक बहुत सिंपल मैटर है, एंड समटाइम जस्ट एज सिंपल टू बी कॉट। आई हरिड बैक टू द रूम फीलिंग वेरी नर्वस, एंड द थीफ ही वेंट, बहुत नर्वस फील कर रहा था, वो जल्दी से अपने कमरे में गया, अनिल के कमरे में, फॉर इट इज मच इजियर टू स्टील समथिंग देन टू रिटर्न इट अनडिटैच। अब उसने क्या कहा कि इट इज मच इजियर टू स्टील समथिंग, किसी चीज को चोरी करना चुराना तो बहुत आसान होता है लेकिन उसको वापस करना बहुत मुश्किल। एंड द थीफ ही ओपन द डोर क्वाइटली, उसने क्वाइटली साइलेंटली द थीफ ही ओपन द डोर, एंड देन ही स्टूड इन द डोरवे, दरवाजे के पास वो खड़ा हो गया। अनिल वॉज स्टिल असलीप, एंड अनिल वॉज स्टिल असलीप, वो अभी सोया हुआ था। एंड द थीफ ही क्रैक्ड टू द हेड ऑफ द बेड, वो बेड के बेड तक गया और उसके हाथ हैंड में उसने क्या किए, वो नोट्स को उसने निकाले और वो नोट क्या थे, वो अब भी गीले थे और उसने उस नोट्स को अनिल के मैट्रेस के नीचे रख दिया। आई अवोक लेट नेक्स्ट मॉर्निंग ही फाइंड टू फाइंड दैट अनिल हैड ऑलरेडी मेड द टी, एंड द थीव, अगले दिन वो लेट जागा एंड ही फाउंड दैट अनिल ही हैड ऑलरेडी मेड द टी फॉर द थीव, वो ऑलरेडी उसने चोर के लिए और अपने लिए चाय बना दिया था। एंड अनिल ही स्ट्रेच आउट हिज हैंड टुवर्ड्स मी, देयर वॉज अ 50 रुपीज नोट बिटवीन फिंगर, और अनिल के फिंगर के बीच में 50 रुपीज का नोट था। आई थॉट आई हैड बीन डिस्कवर्ड, और थीफ ने क्या सोचा कि मेरी चोरी का, कि मैंने चोरी की है उसका पता अनिल को लग चुका है। आई मेड सम मनी यस्टरडे ही एक्सप्लेन्ड, और अनिल ने कहा कि कल मैंने, मुझे कुछ पैसे मिले थे, नाउ यू विल बी पेड रेगुलरली, अब तुम्हें मैं रेगुलरली पे करूंगा। बट वेन आई टुक द नोट, अब थीफ कह रहा जब मैंने इस नोट को लिया, आई सॉ इट वॉज स्टिल वेट, एंड द थीफ ही फाउंड द नोट वेट, स्टिल वेट, जो नोट थे वो अब भी गीला था। टुडे विल स्टार्ट राइटिंग सेंटेंसेस ही सेड, एंड अनिल ही टोल्ड द थीफ कि आज हम सेंटेंस लिखना सीखेंगे। ही न्यू बट नीदर हिज लिप्स नॉर हिज आई शोड एनीथिंग, एंड अनिल ही नो द होल स्टोरी, वो पूरी स्टोरी जानता था थीफ की, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। आई स्माइल एट अनिल इन माई मोस्ट अपीलिंग वे, और थीफ कह रहा है कि मैं मोस्ट अपीलिंग वे, इन अ वेरी अट्रैक्टिव वे, मैंने स्माइल बैक किया अनिल की ओर, एंड द स्माइल केम बाई इटसेल्फ विदाउट एनी एफर्ट, और ये स्माइल जो इस समय जो आई वो अपने आप आई, बिना किसी एफर्ट के, बिना किसी कोशिश के। सो चिल्ड्रन, नाउ योर होमवर्क इज रीड द लेसन एंड डू द क्वेश्चन आंसर, ओरल कॉम्प्रीहेंशन एज वेल एज लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।